अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। प्रोफेसर हकीम होमियो डॉक्टर मियां मोहम्मद खलील एक नई वीडियो के साथ आपके पास हाजिर है। नाज़रीन, जैसे हमने आपको पहली दो वीडियो में हमारी इस खांसी पे, ये तीसरी वीडियो है, क्योंकि खांसी को हम तिब्बी यूनानी में ज़्यादातर तीन ग्रुपों में तकसीम करते हैं। बलगमी खांसी, उस पर भी हमारी वीडियो आ गई। सुदावी खांसी, खुशक खांसी, उस पर भी हमारी वीडियो आ गई है। तो आज हम इसकी तीसरी किस्म सुफरावी खांसी पे बात करेंगे। सबसे पहले तो हमने दूसरी वीडियो में भी बताया था कि खांसी है क्या। किसी मोजी नुकसानदेह चीज को फेफड़े बाहर निकालने के लिए जो हरकत करते हैं, रद्द अमल ज़ाहिर करते हैं, उसको हम खांसी कहते हैं। ये तीन अकसाम की है। तो आज हम तीसरी किस्म सुफरावी खांसी पे बात करेंगे। हमारे यहाँ यह अलमिया है कि हम हर मर्ज के लिए, हर किस्म की खांसी के लिए एक ही दवाई, एक ही शरबत देने की कोशिश करते हैं, जो कि इलाज नहीं, टोटका है। बेहतरीन तशखीस ये है कि आप खांसी की किस्म देखें, किस किस्म की खांसी है, किस मिजाज के साथ तल्लक रखती है। ये गर्मी सर्दी की वजह से है, गर्मी खुश्की की वजह से है, सर्दी खुश्की की वजह से है, इसका बायस बनने वाली कौन सी खुराकें हैं, कौन सा माहौल है, कौन सा मौसम है। तो जब हम इसके मुताबिक तशखीस करेंगे तो फिर हर किस्म की खांसी के लिए आपको अलग-अलग मेडिसिन लेनी पड़ेगी। यही तबाबत है, यही हिकमत है, बाकी टोटके हैं। तो सुफरावी खांसी का मरीज जब हमारे पास आए तो हम उसको देखेंगे तो कैसे पहचान करेंगे कि ये बलमी खांसी है, सुफरावी है या सुदावी है। तो जो सुदावी खांसी का मरीज जब आपके पास आएगा तो उसका चेहरे पे हल्की सी पिलाहट होगी। आप उसका करूरा या पेशाब देखेंगे तो वो हल्का सा जर्ती माइल होगा। बाज़ दफ़ा ज़्यादा जर्ती माइल भी हो सकता है, वो मर्ज़ की स्टेज के मुताबिक है। हमारे जो तिब्बा करूरा देखते हैं, वो उसकी मुख्तलिफ स्टेजेस के मुताबिक वो ये फैसला कर सकते हैं कि ये किस स्टेज पे है। सुफरावी खांसी पहली स्टेज पे या दूसरी पे, वो कलर पे हम डिपेंड करेंगे, आपके करूरे के कलर पे, आपकी सिम्टम पे। और बलगम जब वो खांस के बाहर निकालेगा तो गाढ़ी होगी, बाज़ दफ़ा वो पतली भी होगी, लेकिन उसकी रंगत जो है वो जर्दी माइल, सब्जी माइल, मिली जुली सी होगी। उसमें एक हल्की सी स्मेल भी बाज लोगों को महसूस होगी, क्योंकि जब वो उसमें वो सफा में जाती है तो वो उसमें हल्की सी स्मेल महसूस होती है मरीज को। सुफरावी खांसी का जो मरीज है उसके लिए हम आपको इसके असबाब में जो बताना चाह रहे हैं वो ये है कि सुफरावी खांसी गर्म खुशक अशिया और गर्म खुशक मौसम में रहने की वजह से होती है। ये गुद्दी इज़लाती तहरीक का मर्ज है। इसका इलाज असाबी गुद्दी और गुद्दी असाबी में जाके हम करेंगे। इसके लिए एक बेहतरीन हम कहवा आपको बताने जा रहे हैं, तो चीजें नोट कर लें। तुहमे खत्मी, तुहमे खबाजी, उनाब, सिपस्तान, गुले बनक्शा, बी दाना और अलसी। नहीं, सॉरी, अलसी इसमें नहीं है, इसमें बी दाना है। बराबर वजन में आप लेंगे, इसको मोटा मोटा कूट के डब्बी में रख लें। तो आधा चम्मच आप 1.5 कप पानी में डालें, इसको उबालें। जब 1 कप रह जाए तो आप इसमें हल्का सा मीठा लगा लें। अगर आप शुगर के मरीज नहीं हैं तो आप ये सुबह दोपहर शाम इस्तेमाल करें। और इसके साथ आपने अंडा, पराठा, दाल मूंग, बैंगन, तेज मिर्च मसाले, बिरयानी और गर्म खुशक अशिया जो है ना वो इस्तेमाल नहीं करनी।
تو انشاءاللہ دیکھیے گا چند دنوں میں آپ کا یہ مرض مستقل طور پہ ٹھیک ہو جائے گا۔ اس کو باقاعدگی سے استعمال کریں، آپ کو آرام آئے، یا آپ سمجھتے کہ ہماری فیملی میں یا دوستوں میں کچھ لوگ اس طرح قسم کی کھانسی کا مریض ہیں تو ان کو شیئر کریں تاکہ ان کو فائدہ ہو، آپ بھی اس صدقہ جاریہ میں شامل ہو جائیں۔ ہمارا مقصد ہے کہ اس مہنگائی کے دور میں جب کہ میڈیسن کی ادویات کی قیمتیں کئی گنا بڑھ چکی ہیں تو ہم آپ کو گھر میں سستا، قدرتی اور بے ضرر علاج آن لائن فراہم کریں۔ ویڈیو اچھی لگے تو لائک کیجیے گا، شیئر کیجیے گا اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے۔